इस इन्वर्टर में लगातार बीप का साउंड आ रहा है और इसमें सिर्फ चार्जिंग मोड है, हल्का सा ब्लिंक कर रहा है और फिर से बंद हो जा रहा है। और सिर्फ इसमें इको मोड है जो ऑन है, बाकी सभी इसके मोड है बंद है। इन्होंने पहले भी कोई टेक्नीशियन को बुलाया था तो उसने इसका मेन फ्यूज चेंज किया और विजिटिंग चार्ज 300 रुपये लिया और बता दिया कि इसका इन्वर्टर ख़राब हो चुका है, आप चेंज कर दीजिए। और आंटी जी को विश्वास नहीं हुआ, उन्होंने कहा कि आप इसको चेक कीजिए कि वाकई में इसका इन्वर्टर ख़राब है या कोई बैरिंग में कोई फॉल्ट हो चुका है। तो दोस्तों हम जैसे ही चेक करने आए तो दोस्तों सबसे पहला कारण होता है कि आपको मेन फ्यूज चेक करना होता है, पर ऑलरेडी जो है टेक्नीशियन ने चेंज कर दिया है। तो दोस्तों अभी आप देख रहे हैं ये सीधी ही सप्लाई होती हुई जो है सामने वाला इस बोर्ड से ये सप्लाई है इस इन्वर्टर तक पहुंची है। ये सारा ही बोर्ड जो है इन्वर्टर पे फुल कंट्रोल है, यानी कि इन्वर्टर की सप्लाई है। इंडिकेटर शायद ख़राब है और ये सॉकेट भी इन्वर्टर पे है। और दोस्तों ये सामने वाला आप बोर्ड देख रहे हैं ये सीधा ही डायरेक्ट सप्लाई पे है, यानी कि इन्वर्टर पे नहीं है। सबसे पहले हम जहां पर चेक करते हैं कि जहां पर हमारे प्रॉपर वोल्टेज है पहुंच रहे हैं, यानी कि लाइट आ रही है। तो दोस्तों जैसे हम सॉकेट में इसको होल्डर को लगाते हैं तो जैसे ही स्विच को ऑन करते हैं तो भाई ये तो कुछ फॉल्ट ज़्यादा ही सीरियस होता जा रहा है। ये क्या फॉल्ट हो गया, जहाँ पर तो वोल्टेज है बिल्कुल ही कम है, यानी कि वोल्टेज बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो रही है। तो दोस्तों यानी कि इन्वर्टर में कोई ख़राबी नहीं है। तो जैसे कि अभी हम देख रहे हैं ये सारा ही बोर्ड इन्वर्टर पे है। तो इन्वर्टर की जो सप्लाई है जहां पर फुल 220 वोल्ट मिल रहे हैं, यानी कि इन्वर्टर की सप्लाई पे 220 वोल्ट मिल रहे हैं। जो मेन सप्लाई है वहां पर हमारे 220 वोल्ट नहीं पहुंच रहे हैं। अभी दोस्तों हम मेन डीपी में चेक करते हैं क्या हमारे मेन डीपी में भी 220 वोल्ट आ रहे हैं, क्या इसका एमसीबी ख़राब है या डीपी ख़राब है या कोई लूज कनेक्शन है, क्या ऐसी प्रॉब्लम हो गई है जिसके कारण जो है वोल्टेज है पूरी नहीं पहुंच रही है, या कोई मेन ट्रांसफार्मर से इसका जो है फ्यूज़ है वो उड़ गया है। तो जैसे ही हम मेन सप्लाई पे चेक करते हैं तो दोस्तों जहाँ पर भी आप देख रहे हैं वोल्टेज बिल्कुल ही कम है। क्या जो मेन जो ट्रांसफार्मर होता है उसमें फेस वो उड़ गया है। दोस्तों अभी जहाँ पे तो सब कुछ ठीक है, अभी जहाँ से आप देख रहे हैं एमसीबी ठीक है, जहाँ से सीधी ही सप्लाई होती हुई दूसरे घर से जहाँ तक सप्लाई है वो पहुँच रही है। तो दोस्तों अभी इस घर में चेक करते हैं कि जहाँ पर भी सेम प्रॉब्लम है या जहाँ पे ये प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों जैसे हम जहाँ पर चेक करते हैं तो जैसे हम इसको बल्ब को इसमें लगाते हैं तो आप देख रहे हैं जहाँ पर तो फुल 220 वोल्ट पहुँच रहे हैं। भाई अभी तो ये फॉल्ट कुछ ज़्यादा ही सीरियस हो गया है, शायद इसीलिए जो टेक्नीशियन है ये काम छोड़ के गया था। तो अभी दोस्तों हम जाते हैं कि जहाँ पे इसकी मेन बोर्ड का जहाँ पे कनेक्शन दूसरे घर को दिया है, तो इस बोर्ड के जरिए ही कनेक्शन है दूसरे घर में गया है। अभी जहाँ पर हम चेक करते हैं तो सॉकेट भाई जहाँ तो फुल 220 वोल्ट पहुँच रहे हैं। अभी क्या इसमें ऐसी खराबी हो सकती है, कोई वायर ख़राब हो सकता है या सॉकेट ख़राब हो सकती है, क्या जो ऐसा फॉल्ट हो गया है। सबसे पहले इस वायर को हम निकालते हैं, चेक करते हैं कि क्या ऐसी प्रॉब्लम हो गई है। दोस्तों अभी आप बिल्कुल ध्यान से देखना, तो आप देख सकते हैं जहाँ पे न्यूट्रल वायर है बिल्कुल ही जल चुका है, यानी कि इतना सारा कार्बन आने की वजह से इसमें प्रॉपर वोल्टेज नहीं मिल रहे थे, जहाँ से ही वोल्टेज ड्रॉप हो रहा था, जिसके कारण हमारा इन्वर्टर था वो चार्ज नहीं कर रहा था। जब तक उसको 220 वोल्ट नहीं मिलेंगे तो वो बैटरी को चार्ज नहीं करेगा। एक छोटा सा फॉल्ट था तो उसने पूरा ही दिमाग घुमा दिया था। तो अभी हम जहाँ पे इसको कटिंग करके न्यू वायर को जो है लगाते हैं, फिर चेक करते हैं क्या जहाँ पे हमारा प्रॉपर जो फॉल्ट है वो सॉल्व हुआ है या नहीं सॉल्व हुआ है। तो दोस्तों बने रहें वीडियो के लास्ट तक, वीडियो को लाइक कमेंट चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों पहले तो हम इसको चेक करते हैं, क्या जो हम टेम्परेरी चेक करते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है, बाद में हम जहाँ पे 3 पिन टॉप को लगा देंगे। अभी अच्छे से जो है वायर को हम लगा देते हैं और जो स्विच को ऑन कर देते हैं। अभी हम नीचे जाके देखते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो जैसे हम जाते हैं दूसरी तरफ, तो जहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ही रिस्की है जो पौड़ियों से उतरना। ये भाई गाँव के जो घर है ये ऐसे ही होते हैं। अभी जैसे हम दूसरे घर में आए हैं तो देख सकते हैं हमारी प्रॉब्लम है 100% सॉल्व हो चुकी है। इको मोड भी ऑन हो गया, चार्जिंग मोड भी ऑन हो गया, मेन मोड भी ऑन हो गया और जो है ब्लिंक करना भी इसने बंद कर दिया है। आई होप दोस्तों वीडियो आपकी अच्छी लगी हो।
प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट चैनल को सब्सक्राइब करना।